हमारे चैनल में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गगन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको हमारे वीडियोस की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिल सके। हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मेरे चैनल टेक्निकल गगन में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। मैंने अभी ये हेडसेट मंगवाया था। इससे पहले भी दोस्तों मैंने एक हेडसेट मंगवाया था। अभी मेरे फ्रेंड ने हेडसेट मंगवाया तो उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे हम। तो दोस्तों, वो हेडसेट और उस हेडसेट में बहुत अंतर है, आप खुद देख लेना दोस्तों। तो वीडियो को शुरू करते हैं। Man, I feel just like a rock star. All my brothers got these, man, I feel just like a rock star. तो दोस्तों, ये रहा वो आइटम जो मैंने अभी मेरे पास रिसीव हुआ है। देखिए दोस्तों, मेरा नाम पड़ा गगन अग्रवाल के नाम से मुझे ये रिसीव हुआ है। पेटीएम का दोस्तों आपने देख ही लिया। तो दोस्तों, इसे मैंने खोल रहा हूँ मैं इसे। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा, इसमें मेरा हेडसेट निकलेगा दोस्तों। एक हेडसेट हो दोस्तों जो मैंने पहले मंगवाया था वो अलग था, ये तो मेरे फ्रेंड ने मंगवाया दोस्तों, पर डिलीवरी मेरे घर हुई थी इसलिए मैं इसे खोल रहा हूँ। तो दोस्तों, इसे हम खोलेंगे। तो दोस्तों देखिए कैसे पैकिंग अच्छी, मतलब अच्छी लुक में पैकिंग होकर निकला है ये दोस्तों, आप देख सकते हैं। जान के दोस्तों ये ऐसे पैक करते हैं, कोई इस तरह कोई इफेक्ट नहीं आया। अगर जवाब में भी आया दोस्तों, तो इसलिए इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें दोस्तों ज़्यादा चीज़ ख़राब हो जाती हैं, इसलिए इसमें अच्छी सी पैकिंग हुई हुई है, बढ़िया फिनिश है दोस्तों, काफ़ी अच्छी हुई हुई है, टाइट है बहुत। तो दोस्तों इसे निकाल लेंगे पैकेट को और फिर हम आपको दिखाएंगे कि कैसे दोस्तों इसे यूज़ करना है, कि कैसे ये निकला और कैसे इसकी ब्रांडिंग है दोस्तों। इसके संग कोई बिल नहीं निकला है क्योंकि ये बिल जो है वो डिब्बे पे पैक है। इस पर पेटीएम और की कागज़ लगा था, वो मैंने अभी दिखाया जो था आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये भी अच्छी पैकिंग है अंदर की भी, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा अभी दोस्तों। वीडियो में आगे चलते चलते दोस्तों ये देखिए ये निकल गया। दोस्तों इसमें मॉडल नेम ये दिख रहा है द ब्लूटूथ हेडसेट, आप देख सकते हैं। इसकी ब्रांडिंग देखिए दोस्तों, द फ्रीडम हेडसेट, क्योंकि दोस्तों ब्लूटूथ है। ये देखिए दोस्तों म्यूजिक एंड ट्रेनिंग, इसमें बटन के बारे में फीचर बताए गए हैं कि कैसे दोस्तों इसमें बटन यूज़ करनी है। इसमें ब्लूटूथ हर जगह बैटरी बताई गई है दोस्तों, कितने घंटे बैटरी चलनी है। फ्लैश पड़ रही है इसलिए दोस्तों थोड़ी सी वो नहीं दिख पा रहा है आपको, कोई बात नहीं दोस्तों। ये देखिए इसमें मॉडल नंबर बताया गया है द फ्रीडम फॉर म्यूजिक दोस्तों, म्यूज़िक भी सुन सकते हैं और कॉल रिकॉर्डिंग सब कुछ है इसमें, मतलब दोस्तों ये मैं आपको पता ही है पेटीएम से मंगाया था। दोस्तों देख लीजिए इसमें कैसा लुक निकला है दोस्तों, बहुत ही औसम लुक निकला है। इसमें चार्जिंग का भी प्लॉट है दोस्तों। ये सैमसंग है, मतलब किसी भी चार्जर से चार्ज हो जाएगा दोस्तों। पैसे चार्जिंग मुश्किल से आपको 1 घंटे करनी हो, ये 9 घंटे लगातार चल सकता है दोस्तों। तो ये है इसकी औसम बात। तो दोस्तों ये देखिए इसका लुक, ये आप गले में डाल लीजिए, कॉलर के पीछे दुक्का सकते हैं आराम से दोस्तों। केवल आपको लीड यूज़ करनी है तो केवल कान में लीड लगानी है दोस्तों, जो इसमें रखी है ये दोनों। ये तो दोस्तों आप गले में भी लटका सकते हैं। और दोस्तों ये दोस्तों इसमें जो लीड है, ये बटन है देखिए दोस्तों, ऑन ऑफ को जैसे मैंने बटन करा तो ऑन हो गया ये दोस्तों। जैसे ही ऑन हुआ लाइट जल गई है इसमें। तो दोस्तों ये रहे। तो दोस्तों आपने देख लिया कि मैंने कैसे मतलब मंगवाया था और कैसी औसम लुक निकला दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा था, आपने भी देखा था। और इसमें अभी से मैं नहीं, मेरे फ्रेंड ही यूज करेगा, पर दोस्तों वास्तव में दोस्तों ये हमें मुझे 440 रुपये का पड़ा था, और मतलब मेरे फ्रेंड को। तो दोस्तों आपने भी देखा कितना बढ़िया पड़ा, क्योंकि मुझे पेटीएम मॉल से मंगाया था। तो दोस्तों मुझे इसमें ये वैसे असल में इसकी कीमत दोस्तों ये बता रहा था कि 800 रुपये कीमत थी, पर दोस्तों मुझे 440 रुपये का पड़ा। तो दोस्तों अगर आपको कुछ पूछना हो प्रोडक्ट के बारे में तो दोस्तों आप पूछ सकते हैं, कमेंट कीजिए, व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। फिर मिलता हूँ मैं नई वीडियो।